Thank you, ladies and gentlemen, for your overwhelming welcome to the dignitaries. Ladies and gentlemen, we apologize for the slight delay in the program. We welcome Guru Ma. Thank you once again. Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakaryeshu Sarvada Angikam Bhuvanam Yasya Vachikam Sarvavangmayam Aharyam Chandrataradi Tam Numa Satvikam Shivam Tam Numa Satvikam Shivam, Tam Numa Satvikam Shivam. Namaskar. A very warm good evening to our distinguished and honorable dignitaries, the chief guest of this inaugural function, chief patron Rajmata Shubhangini Raje Gaikwad, Honorable Chancellor Madam, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, guest of honor and patron, Professor Dr. Vijay Kumar Srivastava, Honorable Vice Chancellor, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, and distinguished guest, Guru Ma Pragna Sudhir Kumar Saxena Ji. As also, I welcome the members of the Senate and the Syndicate, teachers, students, invited guests, connoisseurs of arts, and young aspiring percussionist. As Shakespeare once said, I am not in a role of a common man. Yes, ladies and gentlemen, I am your host and sutradhar, Darshan Satish Chandra Purohit, Associate Professor, Department of Dramatics, and on behalf of Department of Tabla, Faculty of Performing Arts, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, it gives me immense pleasure to welcome you all at the inaugural function of the year-long festival to commemorate Professor Sudhir Kumar Saxena Janma Shatabdi Mahotsav on this auspicious evening of Thursday, 28th April 2022. The festival shall begin on 5th July 2022 and shall end on 5th July 2023, a year-long festivities. It is with great pride and privilege I share with this august audience that this is for the very first time in the history of our university and especially the Faculty of Performing Arts, Maharaja Sayajirao University of Baroda, that a doyen like Professor Sudhir Kumar Saxena's Janma Shatabdi will be celebrated for 365 days, and there would be not less than 75 programs as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav. Thank you. But before we venture upon the inaugural program this evening, we begin with the preliminaries of the Purvarang by lighting of the auspicious lamp, Deep Pragatya. And may I now request the Dean, Faculty of Performing Arts, Dr. Rajesh Kelkar, and Head, Department of Tabla, P.
Professor Gaurang Bhavsar to escort the dignitaries onto the stage for Deep Pragatya. Coordinator, Shubha Coordinator of this Janmashatabdi Shubham Kurutvam Kalyanam They shall also Arogyam Dhanasampada Shatru Buddhi Vinashaya Deepat Jyotir Namostute Deepat Jyotir Namostute Shubham Kurutvam Kalyanam It is in our Indian tradition and culture that before we begin any new venture or set for any auspicious occasion, we offer our prayers and seek blessings of the Almighty. Asuso ma satkamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityor ma amritamaya. Lead us from the ignorance to truth, lead us from darkness to light, and lead us from a Sanskrit chant for a prayer from the Brihadaranyaka Upanishad. The greatest gift we can give others is our prayers. I request all the dignitaries to occupy their revered seats on the stage. Thank you. Ladies and gentlemen, before we have the welcome speech and the other programs, let us all rise for the university song and Vande Mataram. सपना सारव नारा अमी ज्योति जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा अमी वडोदरा ना विद्यापीठ ना सपना सारव नारा अमी ज्योति जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा अमे गगन कसुम कर धर नारा अमे मगन मगन थई फर नारा अगन बात अमे भर नारा अमे दैन्य तिमिर ने हर नारा अमे वडोदरा ना विद्यापीठ ना सपना सारव नारा अमे ज्योत जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा श्री सयाजी विद्यापीठ ना ज्ञान दीप ने धर नारा श्री सयाजी विद्यापीठ ना ज्ञान दीप ने धर नारा Thank you.
Wonderful presentation by the students and the teachers of the Department of Vocal Music. Thank you very much. And now we shall have the floral welcome of the guest, the dignitaries present on the dais. And may I now request Dr. Rajesh Kelkar to offer a floral welcome to Honorable Rajmata Shubhangini Raje Gaikwad, Honorable Chancellor Madam, the Maharaja Sayajirao University of Baroda. And I request Professor Gaurang Bhausar, Head Department of Tabla, to honor Rajmata and Chancellor Ma'am with a shawl. Ladies and gentlemen, a big round of applause. And again, I would request Dr. Rajesh Kelkar and Professor Gaurang Bhausar to do the honors and offer a floral welcome and a shawl to Professor Dr. Vijay Kumar Srivastava, Vice Chancellor, the Maharaja Sayajirao University of Baroda. Thank you. Now I shall request Dr. Kedar Mukadam, co-coordinator of this Janma Shatabdi Mahotsav and assistant professor with Department of Tabla, to offer a floral welcome to Guru Ma Pragyaji Sudhir Kumar Saxena and Professor Ajay Ashtaputre, former head and dean, Faculty of Performing Arts and coordinator of this Janma Shatabdi Mahotsav, to honor Guru Ma with a shawl. Thank you. Well, ladies and gentlemen, without much ado, may I welcome Dr. Rajesh Kelkar, officiating dean, Faculty of Performing Arts, for the welcome speech. Thank you, Darshan Bhai. Is garma garam hawa bahar chal rahi hai aur म्यूज़िक की आस लगाए आप बैठे हैं और एयर कंडीशन का अचानक थम जाना संघर्ष वाली स्थिति तो है, परंतु आने वाले कुछ ही क्षणों में इतना सुमधुर संगीत आपके सामने परोसा जाएगा कि आप वह गर्मी भूल जाएंगे और एक ठंडा एहसास की अनुभूति करेंगे. परम श्रद्धेय श्रीमंत राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़,
चांसलर महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा, आदरणीय सम्माननीय वाइस चांसलर साहब प्रोफेसर डॉक्टर विजय कुमार श्रीवास्तव, प्रातस्मरणीय वंदनीय गुरु माता श्रीमती प्रज्ञा सक्सेना मैडम, प्रोफेसर डॉक्टर अष्टपुत्रे सर, केदार सर, प्रोफेसर गौरांग सर, राकेश सर, दर्शन सर, उपस्थित सभी सेनेट सिंडिकेट सभ्य गुरुजन और संगीत साधकों को मेरा नमन। प्रोफेसर सक्सेना साहब, इतना बड़ा व्यक्तित्व, उनका इतना बड़ा कृतित्व, उसको 100वें साल में, यानी उनके जन्म के 100वें साल में, एक वर्ष में समेटने का कार्य इस पूरे वर्ष में, आने वाले वर्ष में होने वाला है, ये हमारे लिए बहुत बड़ी चैलेंज है। परंतु गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने कहा है, द पास्टलेस प्रेजेंट हैज नो फ्यूचर। उन्होंने इतनी बड़ी लिगेसी हमारे यहाँ छोड़ दी है, श्रीमंत महाराजा सयाजीराव के समय से छोकरावनी गायन शाला, उसके बाद भारतीय संगीत के इतिहास में परम वैभवशाली ऐसी संगीत परिषद, उस्ताद फैयाज खां साहब हो, भातखंडे जी हो, भास्कर राव बखले हो, और उसको इकट्ठा करते करते हमने 2013 में रियाज इन इंडियन म्यूज़िक, उसमें पूरे भारतवर्ष से और विदेश से सैकड़ों स्कॉलर्स आए, परफॉर्मर्स आए, पद्म अवार्डीज आए, और वो सिलसिला 2010 से एक्चुअली शुरू हुआ, देव गंधर्व प्रेम पिया फेस्टिवल और अन्य अन्य सेमिनार। क्योंकि एक समय ऐसा रहा कि सिर्फ परफॉर्मर और परफॉर्मेंस बेस्ड यहाँ एक्टिविटी होती रही, टॉप नॉच आर्टिस्ट यहाँ उस्ताद और गुरु की पोजीशन में रहे, उन्होंने जो पुण्य कर्म किया है उसकी बदौलत हम सब का यहाँ पे अस्तित्व है, रोजी रोटी है, और उस पुण्य कर्म को आगे लेने का, ले जाने का दायित्व हमारे पर है, और हम उसको भली भांति अच्छी तरह से निभा सकें, इसके लिए आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आप सबको हमने आमंत्रित किया है। और इनका नेतृत्व और आशीर्वाद इतना ज़बरदस्त है कि हमें पूरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में 365 दिन, 365 कार्यक्रम, सैकड़ों स्कॉलर्स, गुरुजन, परफॉर्मर्स, उनसे यह पूरा प्रांगण गूंज उठेगा। मैं और ज़्यादा बात नहीं करूँगा, आपका पुनश्च यहाँ पे स्वागत है, सभी उपस्थित संगीत रसिकों का, संगीतानुरागियों का स्वागत है। मैं इसके बाद काफ़ी अच्छी बातें आपके सामने प्रस्तुत होने जा रही है, तो कोई भी अंतराल रखे बिना मैं विराम करता हूँ। थैंक यू, धन्यवाद। बहुत बहुत आभार डॉक्टर राजेश केलकर, मेरे मित्र और इस फैकल्टी के डीन। आपका स्वागत प्रवचन बहुत ही सटीक और विश्वसनीय, और अब मैं आगे बढ़ूंगा, और आगे की विधि में हम अभी आपके सम्मुख प्रस्तुत करने जा रहे हैं इस जन्म शताब्दी महोत्सव का लोगो जो है उसका अनावरण होगा। तो मैं महानुभावों से विनती करता हूँ, निवेदन करता हूँ कि सबसे पहले वो लोगों का अनावरण करें, और उसके बाद जो ब्रोशर कायम किया है इन 365 दिनों के कार्यक्रमों का, उसका भी अनावरण होना है, और उसके बाद तीसरी उसमें जो किताब निकलने वाली है 6 अगस्त 2022 को, उसका टाइटल मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले लोगों, परम आदरणीय राजमाता और वाइस चांसलर साहब इसका अनावरण करेंगे, और गुरु माँ, बहुत बड़ी घटना होने जा रही है, 5 जुलाई
2022 से लेकर के 5 जुलाई 2023 तक निरंतर कार्यक्रम होते रहेंगे, जिसमें इनवाइटेड स्पीकर्स द्वारा लेक्चर्स हर सोमवार को आप सुनेंगे 4 से 6 के बीच में, और अनेक गणमान्य लोग आकर के यहाँ पर अपना परफॉर्मेंस भी देने वाले हैं। तो अब मैं ब्रोशर के लिए निवेदन करूँगा, सभी को ब्रोशर दिया जाए और उसका यहाँ पर अनावरण होगा, लॉन्चिंग होगा। जोरदार तालियों से स्वागत इसका। डिपार्टमेंट ऑफ तबला ने कड़ी मेहनत से 365 दिन के कार्यक्रमों की सूची तैयार की है। ये कोई छोटा काम नहीं होता, बहुत ही माइक्रो प्लानिंग ज़रूरत है, और इसके लिए मैं श्रेय देता हूँ हेड डिपार्टमेंट ऑफ तबला डॉक्टर गौरांग भावसार और उनकी टीम। कन्वीनर है जन्म शताब्दी महोत्सव के, उसके उपरांत कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर अजय अष्टपुत्रे और को कोऑर्डिनेटर डॉक्टर केदार मुकादम और उनकी सारी टीम और सारे हमारे विद्यार्थी इसमें लगे हुए हैं, इस 365 दिन की सूची को तैयार करने के लिए। अनेक अनेक आभार। और अब जो तीसरा और अंतिम, और वो भी छोटी बात नहीं है, जैसे मैंने कहा कि एक किताब हम पब्लिश करने वाले हैं डिपार्टमेंट ऑफ तबला के माध्यम से, और आज़ादी के अमृत महोत्सव एवं प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जन्म शताब्दी महोत्सव के उपलक्ष में कला कलाकार एवं स्वतंत्रता संग्राम भारत की आज़ादी के अमृत महोत्सव के विशेष संदर्भ में ये किताब पब्लिश की जाएगी, और उसकी तिथि भी तय है 6 अगस्त 2022। भारतवर्ष में ये एक बहुत ही अमूल्य घटना है कि कला और कलाकार एवं स्वतंत्रता संग्राम, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा, उसके बारे में आर्टिकल्स और पेपर्स छपेंगे। इसका ISBN नंबर भी आ चुका है। तो ये 3 अति महत्व की जो घटनाएं थी आपके सामने प्रस्तुत की गई। अब मैं सबसे पहले जो ये ब्रोशर डिज़ाइन किया है जिन्होंने, तो उनको रंगमंच पर आमंत्रित करना चाहूँगा। 2 शख्स ऐसे हैं जो हमारी ही यूनिवर्सिटी से जुड़े हैं और फैकल्टी ऑफ फाइन आर्ट्स से जुड़े हैं। तो सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूँगा श्री कश्यप परिख, हेड डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड आर्ट्स एंड वाइस डीन फैकल्टी ऑफ फाइन आर्ट्स, जिन्होंने ये ब्रोशर तैयार करने में और ये सब डिज़ाइन तैयार करने में बहुत बहुत कंट्रीब्यूट किया है। और उनके साथ मैं आमंत्रित करना चाहूँगा श्री अमित चौधरी, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड आर्ट्स फैकल्टी ऑफ फाइन आर्ट्स, और मैं विनती करूँगा हेड डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामेटिक्स श्री राकेश मोदी जी से कि वो उनका पुष्पगुच्छ से स्वागत करें। अमित चौधरी और श्री कश्यप परिख, बहुत बहुत आभार। अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा प्रोफेसर गौरांग भावसार, हेड डिपार्टमेंट ऑफ तबला। ही वुड प्रोवाइड अस द ब्रीफ इंफॉर्मेशन अबाउट प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जन्म शताब्दी महोत्सव। नमस्कार। आज बहुत आनंद का पल है मेरे लिए।
आदरणीय चांसलर मैडम, वाइस चांसलर साहब, गुरु माँ, हमारे डीन साहब, राकेश भाई, दर्शन भाई, अजय भाई, सब डिपार्टमेंट पूरा, पहले वोकल के साथ आधा था और इंस्ट्रूमेंटल डिपार्टमेंट के साथ आधा था, तो हम टीचर बटे हुए थे पूरा। कुछ ऐसा कुछ बहुत सालों के प्रयत्नों के बाद 20 अगस्त 2014 को तबला डिपार्टमेंट की स्थापना हुई, और तबला डिपार्टमेंट पूरा पश्चिम जो हमारा भारत है पूरा क्षेत्र उसमें सबसे पहला तबला डिपार्टमेंट, यानी पूरे भारतवर्ष में एकमात्र तबला डिपार्टमेंट फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स में। और खुशी की बात है कि 60 टीचर यहाँ कार्यरत हैं, कहीं भी किसी भी यूनिवर्सिटी में 60 टीचर तबले के नहीं हैं, यहाँ सारे टीचर हैं। और हिंदुस्तान में टोटल 5 तबले के प्रोफेसर हैं, उसमें से 2 प्रोफेसर हमारी फैकल्टी में हैं, ये बड़ी गौरव की बात है। मैं आज सबसे पहले मैं सर की बात दोहराना चाहूँगा, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका सहयोग और सबका प्रयास, उसी के अधीन ये पूरा कार्यक्रम हमारा तय हुआ है। प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी जन्म शताब्दी महोत्सव आज एक संयोग भी है कि गुरु प्रदोष और अमृत सिद्ध योग गुरु का आज वो दिन है, और अचानक ये दिन मैडम चांसलर जी के वहाँ गए थे और उन्होंने ही, हमने 2 तारीख दी थी कि 30 तारीख को करें या तो 28 को, तो उन्होंने सामने से कहा कि 28 को करते हैं, तो वो ये श्रेय इनको ही जाता है, मैं धन्यवाद करता हूँ। गुरुजी प्रोफेसर गुरुजी सुधीर कुमार सक्सेना जी को 1950 में हमारी पहली वाइस चांसलर प्रोफेसर हंसा मेहता वो यहाँ ले आई, कुछ बम्बई में कार्यक्रम दौरान उनको सुना और वो यहाँ उनको निमंत्रण किया। हमारी यूनिवर्सिटी के एक पहले व्यक्ति हैं कि जिनको विदाउट किसी भी प्रकार की इंटरव्यूज़ के बिना अपॉइंटमेंट लेटर दिया गया है, ऐसे प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी की जन्म शताब्दी है। ऐसे प्रोफेसर सुधीर कुमार जी की जन्म शताब्दी मनाने के लिए हम जा रहे हैं कि ऑल इंडिया रेडियो ने जब ए ग्रेड शुरू किया, तब सबसे पहले किसी भी प्रकार का ऑडिशन के बिना प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी को ए ग्रेड दिया गया, और ये हिस्ट्री है। ऐसे कहीं भी हम जाएंगे तो किसी तबला वादक के नाम का मार्ग नहीं है, हमारे बड़ौदा में प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी मार्ग हैं, एक बड़ी बात है। तो ऐसे गुरुजी ने 33 साल तक इस फैकल्टी में कार्य किया, कई सारे विद्यार्थियों को तैयार किया, आज हजारों विद्यार्थी उनके, और यही लेगेसी आज हम जो उनको मनाने के लिए, उनकी जन्म शताब्दी मनाने के लिए जा रहे हैं, उसका कारण यही है कि उन्होंने इतनी बड़ी लेगेसी स्थापित की है हमारे साथ, हमारे उनके विद्यार्थियों में डाला है वो सारे संस्कार, जिनके कारण हम ये मनाने के लिए जा रहे हैं। हमने एक विषय को सोचा कि बड़े बड़े लोगों की जन्म शताब्दी महोत्सव बड़ी बड़ी होती है तो हम क्यों छोटा करें, हम संगीत वाले, इनका भी सम्मान ऐसे होना चाहिए कि पूरा भारतवर्ष, पूरा विश्व, संगीत विश्व वो जनकृत हो जाए। और इसी भावना को साथ में रखते हुए हमने इस जन्म शताब्दी महोत्सव को सोचा है। 5 जुलाई उनका जन्मदिन है, 5 जुलाई 2022 से 100वां साल उनका शुरू होगा, 5 जुलाई 2023 वो अंतिम दिन होगा, तब तक की एक पूरी बात यहाँ है। 125 से ज़्यादा कलाकार, लेखक, एकेडमिशियन, शोधार्थी और क्रिटिक इस जो पूरा साल चलने वाला कार्यक्रम है उसमें भाग लेने वाले हैं। जन्म शताब्दी के दौरान 5 जुलाई के बाद हर सोमवार को लेक्चर होगा, उसमें 48 लेक्चर्स टोटल हैं, उसमें गायन, वादन, नृत्य, ड्रामा, ऐसे कलाकार और क्रिटिक आएंगे, उनका लाइव लेक्चर रहेगा सारे विषयों के ऊपर, सौंदर्य शास्त्र से लेकर और मल्टीडिसिप्लिनरी वो सारा वो रहेगा। 5 जुलाई से टोटल 12 कार्यक्रम हो गए यहाँ, उसमें सबसे पहले हर 5 जुलाई को जो शनिवार आएगा, सैटरडे या संडे, उस दिन प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना म्यूजिक कॉन्सर्ट होगा फैकल्टी में और लाइव रहेगा, और उस प्रोग्राम में हमारा अलुमिना या तो गुरुजी का शिष्य है वो तबला वादन करेंगे,
और एक कलाकार बाहर से आएंगे। इस जो श्रृंखला है उसमें ध्रुपद दमार, वीणा, सितार, वायलिन, पखवाज, तबला, गायन, भरतनाट्यम, कथक, ये सारे कलाकार, इंडिया के सारे कलाकार उसमें अपना योगदान देंगे। उसमें पद्मश्री और पद्मभूषण कलाकार भी आने वाले हैं यहाँ। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के दौरान अगस्त महीने में 4 लेक्चर होंगे, उसमें आज़ादी के स्वतंत्रता की उसमें कलाकारों का योगदान, स्त्री कलाकारों का योगदान और हमारी संस्कारों और संस्कारों को आगे बढ़ाने के लिए कलाकारों का योगदान, इस ऐसे 4 लेक्चर होंगे। उसके अलावा पंडित सुशील कुमार जैन का वर्कशॉप होगा, उसमें 75 बच्चों को हम फ्री ऑफ कॉस्ट उस वर्कशॉप में हम 75 साल को जोड़कर वो करेंगे, और उसमें हम सारे बच्चों को 4 किताबें पढ़ने के लिए, क्योंकि ज्ञान बांटना चाहिए, तो वो किताबों के माध्यम से भी हम उनको सारे बच्चों को वो गिफ्ट में देने वाले हैं। 30 नवंबर गुरुजी का निर्वाण दिन है, उनकी बर्थ, उनकी डेथ एनिवर्सरी है। उस दिन पद्मश्री तालयोगी पंडित सुरेश तलवलकर जी का तबला वादन रहेगा और उनको श्रद्धांजलि दी जाएगी गुरुजी को। उसके बाद सुरेश तलवलकर जी का 2 दिन का वर्कशॉप होगा, 1 और 2 दिसंबर को। उसके अलावा देखिए, जब काम शुरू होता है ना तो सारे लोग जुड़ जाते हैं, तो सारे डिपार्टमेंट हैं हमारे फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के, तबला डिपार्टमेंट के अलावा वोकल डिपार्टमेंट, ड्रामेटिक्स, इंस्ट्रूमेंटल डिपार्टमेंट और डांस डिपार्टमेंट, तो ये सारे डिपार्टमेंट में 2-2 वर्कशॉप होने वाले हैं और उसमें भी पद्मभूषण पद्मश्री कलाकार आने वाले हैं और हमारे बच्चों को सिखाने वाले हैं, और जो कलाकार आएंगे वो हमारे सुधीर कुमार सक्सेना म्यूजिक फेस्टिवल में परफॉर्म करेंगे। तो ये सारी बात चल रही थी, तो साहब मैं आपको, वाइस चांसलर साहब, आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि आप रिसर्च के प्रति बहुत ही, यानी हम लोगों का मार्गदर्शन कर रहे हैं कि ये होना चाहिए, तो हमारे जो रिसर्च के बच्चे हैं उन्होंने बोला कि हम क्या करें सर, तो हमने उनको बताया कि शोधार्थी सम्मेलन करो। तो 9 और 10 दिसंबर को भारत के जितने भी तबला के PhD कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनका शोधार्थी सम्मेलन होगा, वो अपना विषय बताएंगे, वो क्या रिसर्च करने वाले हैं वो बताएंगे, और उनके मार्गदर्शक कौन है वो सारी चीज़ें। तो अभी तक हमारे वहाँ 50 जो बच्चे हैं पूरे भारत के, वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं और उनका वर्कशॉप यहाँ वो शोधार्थी सम्मेलन होगा, तो हमारे शोधार्थी जो विद्यार्थी हैं वो भी इस कार्य में जुड़ गए हैं। इसके साथ 27 और 28 जनवरी को नेशनल सेमिनार होगा, उसमें सारी विद्या शाखाओं के जो हमारे प्रोफेसर्स हैं या तो कलाकार हैं वो लोग आएंगे और यहाँ सारी चीज़ें प्रस्तुत करेंगे। पूरे वर्ष के दौरान 4 शोध लेख बुक प्रस्तुत होगी, और 4 जो बुक है उसमें से पहली बुक का हमने विमोचन किया जो अगस्त महीने में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत होगी, और 3 किताबें भी इस जन्म शताब्दी महोत्सव के अंतर्गत होगी। अंत में जब 4 जुलाई होगी तो 4 जुलाई 2023 को हम समापन समारोह की ओर जाएंगे, उस वक्त विवेक कर्माहू जो बहुत ही यंग आर्टिस्ट हैं वो, और योगेश शमसी जी, उनका तबलावादन रहेगा और हमारे डिपार्टमेंट के विद्यार्थी तबलावादन करेंगे। उसके बाद 5 जुलाई जो समापन समारोह रहेगा, उस दिन अकरम खान साहब जो अजराड़ा घराने के हमारे कलाकार हैं उनकी रहेंगी प्रस्तुति, और सुरबहार अश्विन दलवी जी डॉक्टर, उनका सुरबहार रहेगा, और हमारे गुरु जी के जो शिष्य हैं उनका तबलावादन रहेगा। ये सारी चीज़ों में जिनका हमें समग्र, मैं अभी यहाँ से इस मंच से बहुत ही, क्योंकि ये पूरे साल का ब्रोशर, कौन किस तारीख को कौन व्यक्ति बोलेगा और कौन विषय पर बोलेगा, वो सारी चीज़ें इस ब्रोशर में तैयार हो चुकी हैं। तो पूरा मैराथन नवंबर महीना से चल रहा था, तो आज उसका समापन उस विषय का हुआ है और यहाँ से जन्म शताब्दी की शुरुआत है। तो समग्र तबला डिपार्टमेंट परिवार के सारे विद्यार्थियों का मैं इस आभारी हूँ, फैकल्टी के, डिपार्टमेंट के सारे हेड के और फैकल्टी मेंबर्स का मैं आभारी हूँ, क्योंकि उन्होंने सारे लोगों के फ़ोन करके विषय लेना, फोटोग्राफ्स, बायोडाटा, सारी चीज़ों, उनका मैं आभारी हूँ। और आज जो इस कार्यक्रम को अभी अनाउंसर के तौर पर कर रहे हैं ऐसे दर्शन भाई, फिर यहाँ स्वाति मैडम बैठी हो, स्वाति ध्रुव, और हमारे राजेश केलकर जी, उन्होंने जो पूरा ड्राफ्ट हमको बनाना था और सारे लेटर्स बनाने थे, तो वो ड्राफ्टिंग इन तीनों की हमें सपोर्ट मिला है, यानी तबला डिपार्टमेंट सिर्फ होस्ट हैं, बाकी सारी फैकल्टी
और फैकल्टी के भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका भी मैं आभारी हूँ। सेनेट और सिंडिकेट मेंबर्स जो हैं उनका भी मैं आभारी हूँ, क्योंकि आगे के दिनों में उन सारे लोगों का मार्गदर्शन हमें मिलने वाला है। हम वाइस चांसलर साहब का आभारी हैं, गुरु माँ जो प्रत्यक्ष हमारे साथ हैं, चांसलर मैडम ने बहुत सारी चीज़ें हमें गए थे तब बहुत सारा मार्गदर्शन किया, उनका भी मैं आभारी हूँ। और ख़ास करके ये दो और टीम हमारे साथ जुड़ी हुई है, एक सरस्वती संगीत विद्यालय से नंद किशोर दाते जी और उनकी पूरी टीम हमारे साथ इस समारोह में जुड़ी हुई है, और उसके साथ हमारे ही गुरु जी ने आमद नाम की संस्था की स्थापना की थी, वो पूरी आमद संस्था हमारे साथ जुड़ी हुई है, उनके अध्यक्ष भी यहाँ भास्कर भाई पेंट से हाजिर हैं, और हमारे डिपार्टमेंट के ही थोड़ा चंद्रशेखर पेंट से जी, जिनका भी हमें बहुत सपोर्ट मिल रहा है, तो क्योंकि ये सारी चीज़ों में कई सारी बातें होती हैं आर्थिक तौर पर भी, तो हमें चंद्रशेखर जी कहीं भी रुकने नहीं देते हैं, वो बोल देते हैं कि जाओ चिंता मत करो आप आगे बढ़िए, तो चंद्रशेखर जी भी यहाँ हैं। बस यही ब्रीफ तो नहीं कह सकता हूँ मैं, लेकिन जन्म शताब्दी इस तरह से मनाई जाएगी पूरा भारत। आज कई कई जगहों से मुझे और राजेश भाई को फ़ोन आ रहे हैं कि हमें भी परफॉर्म करना है, लेकिन हमने इसलिए ये सारी चीज़ें तय कर ली है कि ताकि कोई अव्यवस्था ना हो, पूरी चीज़ सबको पता हो, सारी चीज़ें कंप्लीट है। मेरे पूरे स्टाफ, पूरा हमारे डिपार्टमेंट का जो स्टाफ इसमें लगा हुआ है, मैं सबका धन्यवाद करता हूँ। धन्यवाद तो बाद में होने वाला है, लेकिन फिर भी मैं नहीं रह सकता हूँ इस बात को बोलते हुए, सबका धन्यवाद। बाबा वन मैन आर्मी डॉक्टर गौरांग भाव सर, शुरुआत उन्होंने बड़ी भावुकता से की, शब्द नहीं निकल रहे थे, इतने भावनाशील, लेकिन फिर एक बार जैसे बोलना शुरू किया तो अटूट प्रवाह जैसे, उसके बाद मुझे लगा मेरे बोलने लायक कुछ रह ही नहीं गया। अब बहुत बहुत आभार। अब आगे की विधि में मैं सबसे पहले निमंत्रण करना चाहूँगा आशीर्वचन के लिए गुरु माँ श्रीमती प्रज्ञा जी, सुधीर कुमार सक्सेना जी। मैं सबसे पहले उनके बारे में दो शब्द बताना चाहूँगा और फिर उन्हें यहाँ पोडियम पर बुलाना चाहूँगा, या हम माइक्रोफोन आपको वहीं पर दे देंगे, है ना। संगीत में रुचि होने के कारण सन 1952 से 1956 तक महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी की गायनशाला के गायन विभाग से शिक्षा प्राप्त कर स्नातक की पदवी प्राप्त की, यानी कि आप इसी यूनिवर्सिटी की छात्रा भी रह चुकी हैं। सन 1950 में आपको आकाशवाणी में उच्च श्रेणी की गायिका होने का दर्जा मिला तथा 2001 तक यानी कि 51 वर्ष तक आप आकाशवाणी में कार्यक्रम करते रहे हैं। आकाशवाणी की ओर से आपको मुंबई, पुणे, इंदौर इत्यादि शहरों में कार्यक्रम हेतु आमंत्रित किया गया। आपने म्यूजिक ऑफ गुजरात में भी गाया है। आपने स्नातक होने के बाद गुरुजी के साथ जब दाम्पत्य जीवन शुरू किया और तत्पश्चात आप कई कलाकारों को सुगम संगीत सिखाया करते थे, और आज भी कई कलाकार जो बने हैं उन्हें आकाशवाणी के ऑडिशन के हेतु तैयारी करवाती रहती हैं। गुंजन संस्था में आप जुड़ी रही और कई कार्यक्रम किए। गुरुजी के साथ के वजह से सभी बड़े बड़े कलाकारों के साथ आपका मिलना तथा उठना बैठना हुआ। आपका मुख्य एक ध्येय था कि गुरुजी के रियाज और कार्यक्रमों में कोई अड़चन ना आए, और इसका आपने अच्छे तरीके से ध्यान रखा। गुरुजी इस स्तर पर पहुँचे, उनके पीछे गुरु माँ बिल्कुल स्तंभ की तरह खड़ी रही। आज 88 साल की उम्र में भी आप प्रवृत्त हैं। मैं आपको आमंत्रित करना चाहूँगा, आप आशीर्वचन दें। नमस्कार। आज सक्सेना जी के
शताब्दी वर्ष के उत्सव की घोषणा समारंभ में पधारे आज के मुख्य अतिथि राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़, चांसलर महाराजा सयाजी यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर श्री विजय कुमार श्रीवास्तव जी, वाइस चांसलर महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी, और आप सभी कला रसिकों का वंदन करती हूँ। सबसे पहले मैं फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के सभी लोगों का ऋण स्वीकार करती हूँ जिन्होंने सक्सेना जी की स्मृति में यह समारंभ का आयोजन किया है। यह मेरे लिए और सक्सेना जी के समग्र परिवार के लिए बहुत ही गौरव की बात है। आपने उनकी स्मृतियों को, कला को और अजराड़ाबाज को संजो कर रखा है। यह सौभाग्य, यह सम्मान मैं मानती हूँ किसी भी कलाकार के लिए सबसे बड़ी जमा पूंजी है। अच्छे गुरु प्राप्त करना तो सौभाग्य है, परंतु अच्छे शिष्य प्राप्त करना यह गुरु का परम सौभाग्य है। मैं और मेरी दोनों बेटियाँ हिना और अर्चना कृतज्ञ है आपके इस प्यार और सम्मान के लिए। आज एक वर्षीय महोत्सव सफलतापूर्वक साकार हो और इस आयोजन द्वारा कई उभरते कलाकारों को मंच मिले, पहचान मिले, प्रशंसा और प्रसिद्धि मिले और गुरु के आशीर्वाद मिले, ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं। आज इस मंच से ब्रोशर का विमोचन हुआ, उसके लिए मैं अतिथिगण को वंदन करती हूँ। हर कला और कलाकार को ऐसे शिष्य और ऐसी मूल्यवान संस्था का सौभाग्य प्राप्त हो, ऐसी मनोकामना, शुभकामना और आशीर्वचन के साथ मैं यहाँ मेरा वक्तव्य पूरा करती हूँ। अनेक अनेक आभार और साधुवाद गुरुमा। मेरा संपर्क गुरुजी से चंद सालों तक ही रहा, यानी जब वो मैं 2000 में जब जुड़ा और 3-4 साल 2004 की बात मुझे याद है कि थियरी हॉल में एक रिसोर्स पर्सन की हैसियत से गुरुजी आए थे और उन्होंने वहाँ पर एक लेक्चर डेमोंस्ट्रेशन किया था और 82 साल की उम्र में मैंने उनका तबला पहली बार सुना था। और बाद में एज अ इंक्विजिटिव यंग मैन मैंने जाकर के उन्हें इस लॉबी में चलते चलते पूछा, गुरुजी आप 82 साल की उम्र में इतना कैसे बजा लेते हैं? बोला, बेटा बजा नहीं रहा था, बज गया कुछ ना कुछ। मैंने ये रियाज, ये ऊंचाई और ये ह्यूमिलिटी, ये हम्बलनेस ऐसे गुरुओं के पास से सीखने को मिलती है, तब हमें पता लगता है कि हम कहाँ पर हैं और ये कहाँ पर है। तो ऐसे सुंदर आशीर्वचन के साथ गुरुमा मैं आपका फिर से साधुवाद करता हूँ। अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा फॉर सम वर्ड्स ऑफ एनकरेजमेंट आर ओन प्रोफेसर डॉक्टर विजय कुमार श्रीवास्तव, वाइस चांसलर महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा। सर, मे आई टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ टू आर यंग स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड द इन्वाइटेड गेस्ट। Sir was former Vice Chancellor of Indus University, Ahmedabad, also former Vice Chancellor SPU Visnagar. He is a member State Environmental Impact Assessment Authority, Ministry of Forest and Environment, Government of India. He is also a member NGT Constituted Committee, member Technical Committee, Climate Change Department, Government of Gujarat, and also member of Gujarat Pollution Control Board, GPCB. Sir is also member of Technical Committee, Gujarat Environment Management Institute, GEMI, and he is also active member of Paryavaran Sanrakshan Gativedi, PSG, Principal Consultant of Gujarat Ecological Commission, and his research area is waste water treatment, solid waste management, environmental issues of industries and energy recovery by using plasma technology. He has published and presented more than 60 research papers in national and international journals and conferences, published number of books and chapters with national and international publishers, and honored with several distinguished awards
And sir has a checkered career, and now he is here with the Maharaja Sayajirao University of Baroda as our Vice Chancellor. May I, sir, take this opportunity to request you to speak a few words of encouragement. Thank you. Honorable Chief Guest of today's function and Chancellor of the Maharaja Sayajirao University of Baroda, Srimati Subhangini Raje Gayakwadji, distinguished guest of today's function and wife of Professor Sudhir Kumar Saxena ji, Mrs. Pragna Sudhir Kumar Saxena ji, Dean of Performing Arts Dr. Rajesh Kelkar ji, the convener of this entire event Gorang Bhavsar ji, Ashtaputri sahab, other members on the dais, other faculty members, senate members, syndicate members, and all the distinguished invited guests who are present in this function. Good evening to one and all. First of all, I would like to thank the organizer for inviting me in such a wonderful event where I'm the man of environment, so always I'm talking in terms of environment, but here I'm going to talk about different environment. It's the totally different environment. When Kelkar ji was saying that it's too hot and people are still sitting silently. So this is, say, the remarkable example of Guru Shishya Parampara. And in real sense, I believe that this department is working like a Gurukul. You can sit, say, the example, people are sitting over here. Nowhere else in any other faculty you would find such a wonderful culture which is maintained under the leadership of Kelkar Saab. And Gorang Bhavsar ji is also just taking this culture ahead in form of celebrating such a wonderful events. I would like to tell you, today this is, say, the third event which is being inaugurated or being addressed by me. Right from the morning, we started with first event of European Union, which was organized by Faculty of Education and Psychology. Professor R.C. Patil has organized that event. That was also a wonderful event and example of Guru Shishya Parampara, you can say. European Union, madam, they have given us 1.41 crore in Indian currency. Otherwise, it is 1.41 lakhs euros. So total, it comes out to be 1.41 crore for training the young teachers, those who are in service, and also those who are budding teachers, for school teachers. So European Union has supported to MS University and they have given a huge amount, that is 1.41 crore, which is to be spent by Faculty of Education and Psychology. So that was also the wonderful event in which I could remain present. And the second event was organized in Faculty of Home Science, Community Sciences, etc. There today we have invited internationally renowned chef Harpal Singh ji. Namak shamak dal dete hain wale. Unko aaj hum logo ne aamantrit kiya. Aur wo bhi apne kharche par nahi. Government of Gujarat ke Tourism Department ke kharche par ye pura ayojan kiya gaya. MS University has not spent even a single penny for that program. So that was also a wonderful program. And the third program is, say, the one of the best in nature, because the life of this program is 1 year. And I was seeing this brochure. It is really difficult to organize 365 days event without any break.
So I really congratulate Gaurang Bhavsar ji and Kelkar Saab for taking this event up to this level that they are going to organize for 1 year. When we are celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, hum jab 75 saal apni azadi ke pure kar rahe hain, usi samay par ek cheez aur main aapko yaad dilana chahunga ki the Maharaja Sayaji Rao University of Baroda ki sthapna 1949 mein hui. केवल दो वर्षों बाद हम लोग भी अपने 75 साल पूरे करेंगे और इस 75 साल के आयोजन में ये जो भावसार जी ने एक साल का सतत प्रयोग किया, ये अपने आप में एक अनूठा प्रयोग है और आने वाले समय में आप लोग यूनिवर्सिटी के भी 75 साल मनाने के लिए तैयार रहिए और उसको बहुत धामधूम से हम लोगों को मनाना है. महारानी का आशीर्वाद हम लोगों के साथ है और महाराजा का आशीर्वाद भी हम लोगों के साथ है. हम लोग निश्चित तौर पर 75 साल पूरे होने पर इसको एक अनूठे ढंग से मना सकेंगे. किलकर किलकर साहब ने बताया कि माहौल बहुत गर्म है, लेकिन मुझे तो माहौल बहुत शीतल लग रहा है क्योंकि संगीत में वो शक्ति है. आपके पास मेघ मल्हार है, आप तो वर्षा करा देते हैं, ये तो मामूली सी गर्मी है. प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना, जो कि अपने आप में एक बड़ा व्यक्तित्व, आप लोगों के माध्यम से मुझे उनके बारे में जानने का अवसर मिल रहा है. 100 साल पूरे होने के बाद भी जिस गुरु शिष्य परंपरा की मैं बात हमेशा करता हूँ, भारतीय ज्ञान परंपरा की मैं बात करता हूँ, उसका निश्चित तौर पे ये बहुत ही अद्वितीय एग्जाम्पल है, अद्वितीय उदाहरण है, जिसको आप लोगों ने निश्चित तौर पर आगे बढ़ाने के लिए जो बीड़ा उठाया है, उसमें मैं आपको आश्वासन दिलाना चाहूँगा कि आप जिस तरह से जिस स्तर पे प्रोग्राम करना चाहते हैं करिए. एमएस यूनिवर्सिटी पर जीरो फाइनेंशियल बर्डन डाले हुए हम लोग सारे कार्यक्रम करेंगे, ये मेरा आश्वासन है. आपने बहुत ही सुंदर लोगों का अनावरण किया, तो मैं उन सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने इस लोगो को डिज़ाइन करने में अपना सहयोग दिया. आपने 365 दिन तक चलने वाले कार्यक्रमों की एक सूची, एक ब्रोशर जारी किया, उसके लिए भी जो टीम इसमें इन्वॉल्व थी, मैं उनको धन्यवाद ज्ञापित करता हूं. आपने एक बुक भी प्रकाशित किया जिसमें विभिन्न पहलुओं की जानकारी दिया, लेकिन जैसे कि गौरांग जी कह रहे थे कि श्रीवास्तव सर हमेशा कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं, देने के साथ कुछ मांगते भी हैं, तो यहाँ पर फिर से मेरी कुछ अपेक्षाएं हैं परफॉर्मिंग आर्ट्स डिपार्टमेंट से. आप जो कर रहे हैं निश्चित तौर पे वंडरफुल टास्क आपने लिए हैं, जो आप वंडरफुल वे में परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन मेरी ऐसी अपेक्षा है कि शायद तक भारतवर्ष में दूसरी किसी जगह पर परफॉर्मिंग आर्ट्स में जर्नल्स नहीं छप रहे हों. अगर नहीं छप रहे हैं तो आप वो बीड़ा भी अपने हाथ में लीजिए. परफॉर्मिंग आर्ट्स में भी हम लोग जर्नल्स छाप सकते हैं, हम लोग जो रिसर्च कराते हैं उसको डॉक्यूमेंटेड करें, क्योंकि आने वाले जैसे सक्सेना साहब का 100 सालों का कार्यक्रम जो है, जो भी है, उसको भी हम लोग कहीं ना कहीं पर एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से या बुक के माध्यम से प्रिजर्व करें, इसको संरक्षित करने की ज़रूरत है, क्योंकि भारतीय संस्कृति कहीं ना कहीं लुप्त हो रही है, उसका संरक्षण का दायित्व हम सभी का है. तो मैं एक तो आपसे अपेक्षा रखता हूँ कि परफॉर्मिंग आर्ट्स में एक जर्नल की शुरुआत करें, और फॉर्चुनेटली बीइंग वाइस चांसलर ऑफ एमएससीयू यूनिवर्सिटी, आई एम से द मेंबर ऑफ यूजीसी केयर आल्सो, पूरे वेस्टर्न रीजन का एज ए एक्स ऑफिशियो वाइस चांसलर ऑफ एमएस यूनिवर्सिटी मेंबर होते हैं, तो निश्चित तौर पर उसको हम लोग आगे बढ़ाएंगे. और दूसरा जो मैंने बताया, एक आप शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी के ऊपर बनाए, वो उनके लिए एक सच्ची श्रद्धांजलि होगी. आप सबका इतना अटूट प्रेम उनके लिए है, उसको भी कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंटेड करें, क्योंकि मैं किसी भी हाल में नहीं चाहता कि भारतीय संस्कृति, भारतीय कला, भारतीय संगीत जो भी है, उसको किसी भी हालत में हमको लुप्त होने देना है. मैं इसी श्रृंखला में आपको बताना चाहूँगा कि पिछले दिनों में जब दिल्ली गया था, मैंने महारानी के साथ तो ये इन्फॉर्मेशन साझा किया था, राजमाता जी के साथ में, आप सभी के लिए भी साझा करता हूँ. मैंने परफॉर्मिंग आर्ट्स डिपार्टमेंट के लिए भी बात किया, और यहाँ पर हम लोग एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन परफॉर्मिंग आर्ट्स स्थापित करने का सोच रहे हैं. केलकर जी को
वो दायित्व दिया गया है कि उसका भी डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाएं और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से जो भी आपको 10, 20, 25 करोड़ रुपए, लाख की बात नहीं कर रहे, हैवी अमाउंट की बात, जब मांगना ही है तो बड़ा मांगिए, छोटा मांगने की आवश्यकता नहीं है, आप जितना भी उसकी वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं क्रिएट करिए। हम लोग प्रयास करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हम लोग भारत सरकार से ला सके और गुजरात सरकार से ला सके। एक जो कलाकार होता है उसकी कला बहुत ही अनूठी होती है, वो अपने आप में एक रोल मॉडल होता है, जिसके जीवन से लगती हुई जो भी चीज़ें हैं उससे बहुत सारे लोग प्रेरणा लेते हैं। तो आज हम लोग फिर से सच्चे मन से तबला वादक प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी को याद करते हैं, और जो भी तबला के क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, जो भी गौरांग भावसार जी के डिपार्टमेंट के लोग हैं, उनको एक रोल मॉडल समझ करके जो भी आप इनोवेटिव वर्क कर सके तबला के क्षेत्र में, रिसर्च कर सके तबला के क्षेत्र में, वो भी एक उनके लिए सच्ची श्रद्धांजलि होगी। आप एक म्यूज़ियम की स्थापना की बात भी मैंने की थी, उसको भी मैं फिर से एक बार पुनरावर्तन कर रहा हूँ कि परफॉर्मिंग आर्ट्स का एक अपना म्यूज़ियम होना चाहिए, लेकिन आपके जो भी कंस्ट्रेंट्स हैं, आप जो नया प्रपोजल बनाएं उसको भवन के साथ बनाएं, क्योंकि इस बिल्डिंग में आप बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं कर पाएंगे। एक नया भवन, हम लोग राजमाता जी से भी आग्रह करेंगे कि किसी सटीक जगह पर जो भी लैंड है हमारे कैंपस के अंदर, उसमें हम लोग नया परफॉर्मिंग आर्ट्स डिपार्टमेंट की स्थापना करें। आपके डिपार्टमेंट की जो ख्याति है वो पूरे विश्व में है, ऐसा मैं दो उदाहरण के माध्यम से बताना चाहूँगा। अभी हाल में ही 19 तारीख को मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर आने वाले थे और 21 तारीख को यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन आने वाले थे, दोनों की लैंडिंग बड़ौदा थी, लेकिन किन्हीं कारणों से वो प्रोग्राम चेंज हुआ। लेकिन उस दिन आपकी ख्याति देख करके आपको प्रसन्नता होगी कि दोनों ही प्रोग्राम में केलकर साहब को मैंने बुला करके, जो हमारी जो भी सरकार के साथ मीटिंग्स हो रही थी उसमें दोनों ही कार्यक्रमों में अपना परफॉर्मेंस था। अनफॉर्चुनेटली वो विजिट कैंसिल हुई, लेकिन इन फ्यूचर जो भी हमारे अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि बड़ौदा में लैंड करेंगे, वहाँ पर आप लोगों का पूरा जो संकल्प है, आपका जो आत्मविश्वास है, आपका जो परफॉर्मेंस है, उसको निश्चित तौर पे आपको पूरे विश्व के सामने प्रदर्शित करने का अवसर मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। एक बार फिर से मैं आप सभी को इस एक साल तक लंबे चलने वाले कार्यक्रम को आयोजित करने के लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, और ऐसा विश्वास रखता हूँ कि भविष्य में भी आप लोग ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन करते रहेंगे। अंत में मेरे वक्तव्य का समापन उन्हीं 5 संकल्प वाक्यों से होगा और आप सभी को उसका पुनरावर्तन करना होगा। शुरुआत करते हैं हम लोग पहले संकल्प वाक्य से। आज क्या ऐसा हो सकता है आप में से ही कोई जरा उसको स्टार्ट करें और फिर उसका पुनरावर्तन हम लोग करें। चलिए स्टार्ट करिए, केलकर साहब से स्टार्ट करते हैं। आइए आइए। नहीं है। अच्छा, किसको याद है ये बताइए। हाँ चलिए चलिए, शुरुआत मैं ही कर देता हूँ। शिक्षा के साथ दीक्षा, प्रकृति के साथ संस्कृति, भव्यता के साथ सभ्यता, ज्ञान के साथ विज्ञान, ज्ञान के साथ अनुसंधान। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत, जय जय गर्वी गुजरात। Truly motivational. Sir, you are a man of environment. और मैं उसी भाषा में अगर बात करूँ तो आपने यहाँ आते ही फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स का AQI बदल दिया है। AQI आप सभी जानते हैं, एयर क्वालिटी इंडेक्स। जिस तरीके से आपने बदला है, गौरांग जी ने एक साल के कार्यक्रमों की फहरिस्त और सूची आपके सामने रखी, साहब ने 10 मिनट में 5 साल का काम दे रखा है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से फिर म्यूजियम और ऐसी अनेक बातें, बहुत बहुत साधुवाद, आभार। और अब मैं आगे बढ़ूंगा।
हमारे अंतिम चरण की ओर, और उससे पहले मैं परम आदरणीय राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़ जी को आशीर्वचन के लिए यहाँ आमंत्रित करूँ। उससे पहले मैं कुछ उनके बारे में दो शब्द कहना इसलिए चाहता हूँ कि हमारे बीच में बैठे जो यंग स्टूडेंट्स हैं उन्हें ये जानकारी प्राप्त हो कि राजमाता जी का कितना कंट्रीब्यूशन है इस वडोदरा संस्कारी नगरी के लिए और कला के लिए और एनवायरनमेंट के लिए भी। सो फ्यू वर्ड्स, ऑनरेबल चांसलर मैम, शी ग्रेजुएटेड विथ ऑनर्स इन हिस्ट्री, इंग्लिश लिटरेचर एंड इकोनॉमिक्स फ्रॉम लखनऊ यूनिवर्सिटी। शी इज़ अ सेनेटर ऑफ महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा सिंस 2012। She has been engaged with social service organizations specially connected with women welfare and their social and economical empowerment. She was the president of Mahila Sahakari Bank and co-chairperson of Family Planning and Social Welfare Committee, Federation of Indian Chamber on Commerce and Industry. She is also trustee of Sir Sayajirao Diamond Jubilee Memorial Trust and Maharani Chimnabai Stree Udyogalai. President Maharaja Fateh Singh Museum Trust, Bal Bhavan Society Trust, Swar Vilas, which is an oldest organization in Gujarat for promotion of Hindustani classical music, and others. Rajmata turned her attention to environmental problems in and around Baroda and is actively interested in sustainable development, of which environment protection and improvement is an integral necessity. For the very first time, ladies and gentlemen, in the history of the Maharaja Sayajirao University of Baroda, we have Honorable Chancellor Madam and Vice Chancellor, both from the field of environment. This is to be noted. A good round of applause, please. She is the President and Chairperson of Greenery Promotion Committee of Society for Clean Environment, SOCLIN, member World Wide Fund for Nature India. She has the privilege of working with teachers and students, which strongly advocates universal and free primary education for basic literacy for adults as well as children, with special emphasis to girl child. She advocates closer and meaningful ties between industry and education, especially in the area of technology, research and development. Her hobbies include music, reading books, history, literature, and interest in current affairs, apart from designing and reviving the traditional chanderi saris and material. She has widely traveled and she has been a globetrotter. And I remember one particular sojourn to United Kingdoms, and where this very faculty was involved in 2009, which was an exchange program between Durham University and the Maharaja Sayajirao University of Baroda during the tenure of erstwhile Vice Chancellor Professor Ramesh Goyal, and Rajmata Ji and Divangat Maharaja Ranjit Singh Ji accompanied us to that university, because Maharaja Ji then was the fellow of Durham University. Thank you very much. This is the information I wanted to provide to our young students and invited guests. With these words, may I now request you, Madam Chancellor Rajmata, for Ashirvachan. Thank you. Namaskar. आज के ये सुंदर कार्यक्रम में उपस्थित Honorable Vice Chancellor Vijay Kumar Srivastav Ji, Shrimati Pragya Ji, Faculty of Performing Arts ke Dean Dr. Rajesh Kelkar, Professor Gaurang Bhavsar, Professor Ajay Ashtaputre, Dr. Kedar Mukadam, और सभी इस फैकल्टी के अध्यापक तथा स्टूडेंट्स तथा संगीत के साथ जुड़े हुए आज के यहाँ उपस्थित सभी को,
इस फैकल्टी हमारे विश्वविद्यालय में एक ऐसी फैकल्टी है विच इज़ ऑलवेज नोन एज अ वेरी वाइब्रेंट फैकल्टी और यहाँ हमेशा यहाँ आते हुए एक कहते हैं कि एक सेटिस्फैक्शन जैसे होता है कि यहाँ अच्छा काम हो रहा है. स्टूडेंट्स भी यहाँ बिल्कुल मन से काम कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और यहाँ के प्रोफेसर लोग भी बहुत मन से यहाँ स्टूडेंट्स को दीक्षा दे रहे हैं. पर कभी कभी ऐसे हो जाता है कि प्रोफेसर्स तो पूरी तरह से अपनी दीक्षा दे रहे हैं पर उनमें से एक कोई एक प्रोफेसर एक गुरु बन जाते हैं और ऐसे एक गुरु प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जिनके हम जन्म शताब्दी का इनॉग्रल उत्सव शुरुआत आज से हो रही है उसका कर रहे हैं तो मुझे बहुत बहुत खुशी है. प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना को बहुत ज़्यादा नहीं फिर भी मैं जानती थी. स्वर्गीय महाराज साहब ज़्यादा जानते थे पर मुझे भी उनको मिलने का और प्रज्ञा जी को मिलने का भी हमेशा सब अवसर रहा है. और 33 वर्ष जो उन्होंने यहाँ इस फैकल्टी में बिताए जब से शुरुआत हुई तब से यहाँ उपस्थित रहे और उन्होंने जिन अपने शिक्षक स्टूडेंट्स को जो कुछ भी दिया आज उसी का लाभ हमें मिल रहा है यहाँ. जैसे प्रज्ञा जी ने कहा कि गुरु की पहचान उनके शिक्षक से ही होती है, स्टूडेंट से ही उनके गुरु की पहचान रहती है और वो हमेशा अमर रहती है और कायम रहती है क्योंकि स्टूडेंट्स तो बढ़ते ही रहते हैं आगे. तो एक ऐसे गुरु इस फैकल्टी में अनेक रत्न भी हुए और उनमें से एक प्रोफेसर सुधीर कुमार भी रहे कहना चाहिए. तो वो उनका हम जन्म शताब्दी मना रहे हैं तो मुझे बहुत बहुत खुशी है. मैं बधाई देती हूँ श्री गौरंग जी को कि उन्होंने इतना विस्तार पूर्वक कार्यक्रम का आयोजन किया है पूरे वर्ष के लिए और उसकी सूची भी आज डिक्लेयर कर दी है और हम लोगों के हाथ से उसका विमोचन कर दिया है. तो अब ही इज़ कमिटेड टू दैट प्रोग्राम कहना चाहिए. सो दैट्स अ बिग कमिटमेंट और आपने ये कमिटमेंट बीड़ा हाथ में उठाया है तो मैं आपको बहुत बहुत शुभेच्छा देती हूँ. आपने इतने सुंदर कार्यक्रम का पूरे सभी के सहवास से जरूर किया होगा पर ये उसकी सूची एक साल पहले बना दी है ये बहुत ही बड़ी बात है और ये पूरे कार्यक्रम एक अनोखा संजोग ला देंगे इस फैकल्टी में क्योंकि हर हफ्ते ये कार्यक्रम चलेंगे और सभी तरह से वो हमारे स्टूडेंट्स के लिए लाभदायक होंगे ये भी मुझे खुशी है. तो मैं आप सबको उसके लिए धन्यवाद भी देती हूँ कि आपने ये कार्यक्रम आज रखा और लोगों का भी अनावरण किया और किताब का भी अनावरण किया और हमारे वाइस चांसलर जी ने तो बहुत लंबी सूची उसके बाद में भी बताई है तो बहुत काम है इस फैकल्टी को करने के लिए और मुझे पूर्ण विश्वास है कि ये फैकल्टी हमारे विश्वविद्यालय का नाम हमेशा रोशन करती रहेगी. धन्यवाद. अनेक अनेक आभार और साधुवाद परमादरणीय राजमाता जी. आपने जो हमें मार्ग सूचन किया है आशीर्वचन दे करके
वो हमेशा उसमें, मैंने आपको अनेक बार सुना है ऐसे अनेक कार्यक्रमों में, उसमें जो सौम्यता है, उसमें जो ह्यूमिलिटी है, हम्बलनेस है, उससे हम बहुत ही आकर्षित होते हैं। आपका फिर से पुनश्च बहुत बहुत आभार। अब चलते चलते इस प्रथम चरण के कार्यक्रम में हमारे महानुभाव यहाँ पर उपस्थित हैं, तो उन्हें आज के अवसर पर हम अपनी फैकल्टी और डिपार्टमेंट ऑफ तबला और इस प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जन्म शताब्दी महोत्सव के इनॉग्रल फंक्शन में एक स्मृति चिन्ह अर्पण करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूँगा प्रोफेसर गौरांग भावसार, हेड डिपार्टमेंट ऑफ तबला, जो स्मृति चिन्ह अर्पण करेंगे हमारे चीफ गेस्ट, चीफ पेट्रन राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़, ऑनरेबल चांसलर दी महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा। ये याद के स्वरूप में आज ये स्मृति चिन्ह अर्पण करना चाहते हैं। अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा डॉक्टर राजेश केलकर, डीन फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स, जो स्मृति चिन्ह अर्पण करेंगे गेस्ट ऑफ ऑनर और पेट्रन प्रोफेसर डॉक्टर विजय कुमार श्रीवास्तव जी, ऑनरेबल वाइस चांसलर द महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा। और अंत में मैं आमंत्रित करना चाहूँगा प्रोफेसर अजय अष्टपुत्र जी को, जो हमारी गुरु माँ आदरणीय प्रज्ञा सुधीर कुमार सक्सेना जी, उनको स्मृति चिन्ह अर्पण करेंगे प्रोफेसर अजय अष्टपुत्र और डॉक्टर केदार मुकादम, कोऑर्डिनेटर और को कोऑर्डिनेटर इस जन्म शताब्दी महोत्सव के। आपने ये स्मृति चिन्ह स्वीकार करके हमें अनुग्रहित किया है, बहुत बहुत आभार। और अब जैसे गौरांग जी ने बताया कि आभार विधि उन्होंने तो अपनी तरफ से कर ही दी है, लेकिन फिर भी मेरी जिम्मेवारी में ये आता है कि मैं विधिवत आभार विधि के लिए प्रोफेसर अजय अष्टपुत्र को आमंत्रित करना चाहूँगा। नमस्कार सर। मैं वैसे मैं बने प्रोफेसर गौरांग भावसार सर से बातचीत की थी, मैं आभार विधि प्रदर्शन करने से पूर्व श्रीवास्तव सर और राजमाता जी से मैं दो बातें शेयर करना चाहूँगा कि आप सर हमारे द्वितीय वाइस चांसलर हैं, कि गुरुजी ने 2005 में एक एस्थेटिक्स पर पुस्तक लिखी थी और उसका 2006 में हमने विमोचन किया था, और उस समय प्रोफेसर सोनी साहब आए थे। और मुझे वो किस्सा याद है कि सोनी साहब की एंट्री और गुरुजी उस समय वहीं थे। मैं इसलिए कहना चाहूँगा कि सक्सेना साहब केवल तबला प्लेयर नहीं थे, किंतु वो एक भगवान के रूप में थे। इसका साक्षात उदाहरण मैं ना देना चाहूँगा कि सोनी साहब की एंट्री और सक्सेना साहब का वहाँ होना, और उन्होंने ये कहा, उन्होंने पैर में जाके उनके यहाँ चरणों में वंदन किया और उन्होंने कहा कि मैंने सुबह एक बहुत बड़ी गलती की है। उनको ऐसा लगा कि कहाँ मैं गया। उनका ये कहना था कि मैं सुबह गया था डाकोर में रणछोड़ जी के यहाँ, लेकिन साक्षात भगवान तो मेरे सामने बैठा हुआ है, साक्षात भगवान तो मेरे सामने बैठा हुआ है, तो मैं वहाँ क्यों गया, मैं इनके चरणों में बैठ जाता सुबह से तो अच्छा रहता। तो ऐसे एक भगवान आदमी प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी। और दूसरी बात कहना चाहूँगा कि सर आपने मॉरिशस की बात की थी, मैं एक बात आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी के कम से कम 40 विद्यार्थी मॉरिशस में है सर, कि जहाँ उन्होंने मॉरिशस में जाके तालीम दी, और मैं 3 बार उस मॉरिशस में जा चुका हूँ जहाँ गुरु लोगों के साथ मैं रहा हूँ वहाँ। ये मुझे कहना था। आभार विधि के लिए मुझे आपने आमंत्रित किया है आज के इस फंक्शन के लिए। हमारी ऑनरेबल राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़ जी ने हमारे निमंत्रण को स्वीकार किया, इसलिए मैं कला संकाय की ओर से उनका जितना धन्यवाद देना चाहूँगा,
मैं उनको हमेशा मेरी माता की तरफ से मैं कहता हूँ कि मेरी माँ है, उसमें कोई संदेह नहीं है। तो ऐसी राजमाता शुभांगिनी राजे गायकवाड़ जी ने हमारे निमंत्रण को स्वीकार किया, इसलिए मैं आपका बहुत बहुत कला संकाय की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। हमारे वाइस चांसलर साहब, ऑनरेबल वाइस चांसलर प्रोफेसर विजय कुमार श्रीवास्तव जी, जो हमेशा प्रेरणा देने वाले हमारे साथ में हैं। मैं जभी भी मिलता हूँ तो वो हमेशा प्रेरणा देते, कुछ न हो कुछ कहते हैं कि नहीं आप ये कीजिए वो कीजिए। तो ऐसे ऑनरेबल वाइस चांसलर प्रोफेसर विजय कुमार श्रीवास्तव जी ने भी हमारे निमंत्रण को स्वीकार किया, इसलिए मैं आपको कला संकाय की ओर से मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। हमारी गुरु माता जो स्वयं हमेशा कहती है कि मेरी दो पुत्री हैं लेकिन अनेक मेरे पुत्र हैं, ऐसे सारे शिष्यों को उन्होंने एक पुत्र का, एक माँ का सम्मान दिया, हमेशा माँ का सम्मान दिया। और आज भी एज द एज ऑफ 88 हम जितने भी छात्र हैं वो अहमदाबाद नहीं रहती है, वो कहती कि मेरे सारे पुत्र तो बड़ौदा में, मैं हिनाबेन के पास जाके क्या करूँगी, मेरे पुत्र तो यही है सब। तो ऐसी गुरु माँ आपने भी हमारे ये निमंत्रण को स्वीकार किया, इसलिए मैं आपको वंदन करता हूँ, चरण स्पर्श करता हूँ। और आपने हमारे निमंत्रण को स्वीकार किया इसलिए मैं कला संकाय की ओर से आपका बहुत बहुत आभार भी व्यक्त करता हूँ। हमारे सारे सिंडिकेट मेंबर, सारे सेनेट मेंबर, आज बहुत सारे सेनेट मेंबर मेरे, मैं जिनको कहूँगा भाई या बहन कहूँगा तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, ऐसे हमारे सारे सिंडिकेट और सेनेट मेंबर्स यहाँ पर विधारे यहाँ पधारे हुए हैं, उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। कला संकाय के डीन जो हमेशा प्रेरणादायक, वेरी एक्टिव पर्सन, डॉक्टर राजेश केलकर सर, आप देखो बैठे भी कैसे हैं ऐसे एक्टिव जैसे, तो ऐसे डॉक्टर राजेश केलकर जी का भी बहुत बहुत मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने हमारे इस कार्यक्रम के लिए, वैसे तो कला संकाय में हम लोग मित्र ही है, हम डीन वगैरह नहीं कहते, हम सब मित्र ही हैं। तो ऐसे मित्र, मेरे परम मित्र ने इसको बेड़ा को उठाने के लिए जो हम लोगों को सहकार दिया, इसलिए मैं कला संकाय की ओर से, मेरे डिपार्टमेंट की ओर से, मैं राजेश केलकर जी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। सबसे एक्टिव जिनको कहा गया है प्रोफेसर गौरांग भावसार सर, हमेशा एक्टिव रहने वाले अजय भाई, आपने आ करवानु छे अने 100 वर्ष थया एटले आपने आ प्रोग्राम करवानो छे, तमारो मारे सहकार हमेशा मळतो रहेशे एवा गौरांग भावसार सर। पण खरेखर अमने डिपार्टमेंट में पण आप सवारे आवे ने एटले कशुं ना देखाय, गुरुजीनु शताब्दी महोत्सव ज फक्त देखाय अने तबला ज देखाय एवा गौरांग भावसार सर ने पण आजे हूँ थैंक कहूँ छू। मेरे विभागीय अध्यक्ष हमारे डॉक्टर राकेश मोदी सर, मेरे सेनेट मेंबर, उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। बाकी मेरे शिक्षक मित्र भी यहाँ बहुत पधारे हुए हैं, उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में हमारे थर्ड और फोर्थ कर्मचारी भी हमारे साथ में जुड़े हुए, उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। ख़ास तौर से आज दोपहर को हम लोगों ने 4 बजे गुरुजी के लिए एक प्रेस मीडिया बुलाई थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, और उस प्रेस मीडिया में काफ़ी लोग यहाँ पर पधारे थे, तो मैं प्रेस मीडिया को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। इस सभागृह को सजाने में हमारे एक्टिव जो मेरे विद्यार्थी है, जिनको आप भारतीय संस्कृति को कहते हैं, आप लंदन में जाएंगे तो सारे चेयर पर बैठेंगे, लेकिन हमारे चेयर पर बैठने वाले विद्यार्थी नहीं है, हमारे भारतीय संस्कृति के धरती को सादर करते हुए यहाँ पर बैठे हुए हमारे विद्यार्थी, इन लोगों ने सारा सजाया ये हॉल, तो मैं विद्यार्थी लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। मित्रों, हमारे साथ में फाइन आर्ट्स के वाइस डीन श्री कश्यप भाई परीख भी हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, मैं उनके लिए भी धन्यवाद देना चाहूँगा। जिसको कहते हैं ना कि पर्दे के पीछे वाला रोल होता है, तो ऐसे पर्दे के पीछे वाला, लेकिन कभी कभी सामने आते हुए भी, मतलब उनका सहकार हमेशा मुझे हम लोगों को रहा है, तो मैं कश्यप भाई का भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। इसके बाद अमित चौधरी जी, जिन्होंने आपने ये देखा है ब्रोशर जो बनाया हुआ है, उसमें अमित चौधरी जी का बहुत बड़ा योगदान है कि जो हमेशा कला संकाय में आते रहे और पूरे दिन हमारे साथ में रहकर हम लोगों को मदद की है, तो जिसकी वजह से आज हम लोग ये ब्रोशर का लॉन्च हम लोग कर पाएँ, विमोचन कर पाएँ, इसलिए मैं उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। जिनकी वजह से आप तक आवाज़ पहुँची, वो कभी ना बोलने वाले और कभी अपना धन्यवाद न मानने वाले, लेकिन मेरे परम मित्र दर्शन भाई पुरोहित,
उनका भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। फैकल्टी नो कोई पण कार्यक्रम हो एटले दर्शन भाई नू दर्शन ना थाय एवुं बन्युं ज नहीं, एटले दर्शन तो हो ज अमारी साथे। हमारे साथ इस कार्यक्रम के लिए दो संस्थाएं मुख्यतः जुड़ी गई है। मैं खास कहना चाहूँगा कि 12 जनवरी 2005 को गुरुजी ने एक अमृत नाम की संस्था शुरुआत की थी और उनका उद्देश्य यही था कि सारे गुरुजी के शिष्य इकट्ठे हों, जुड़े और हर घराने का तबला बड़ौदा में बजे। जैसे वो अजराड़ा घराने के थे तो दिल्ली का भी तबला बजे, बरूखाबाद का भी तबला बजे, पंजाब का भी तबला बजे, लखनऊ का भी बजे, बनारस का भी बजे, हर घराने का तबला बजना चाहिए क्योंकि वो छः ही छः घराने जानते थे। तो ऐसी आमद्स नाम की संस्था के हमारे अध्यक्ष श्री भास्कर पेंछे जी भी यहाँ आए हुए हैं, उनका भी हम लोगों को सपोर्ट मिला हुआ है, तो मैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने कला संकाय के सामने 50 साल तक अपनी सरस्वती संगीत विद्यालय की सेवा दी और कई छात्र यहाँ आने से पूर्व अपनी शिक्षा को ग्रहण करके फिर कला संकाय में आते हैं। ऐसी सरस्वती संगीत विद्यालय के धरोहर श्री नंद किशोर दाती जी भी आज हमारे साथ में बैठे हुए, उन्होंने भी हम लोगों को सहकार दिया है, तो मैं उनका भी देना खास तौर से धन्यवाद देना चाहूँगा। और जिस ब्रोशर में आपने देखा कि एक शेखर पेंसे जी जो मौन धारण करते हैं हमेशा, कुछ बोलते नहीं है लेकिन बजाने में बड़े माहिर है, ऐसे मेरे गुरुजी के परम छात्र और बहुत पुराने शिष्य, मैंने तो कम से कम 30-35 साल मैंने सर्विस उनके साथ तालीम ली है लेकिन इन्होंने कम से कम 40 साल से तालीम ली है सर, ऐसे मौन धारण शेखर भाई, एक बे मिनिट मटे तुम्हें उभा थी जाओ तो बता सारे। ये शेखर पेंसे जी अभी हमारे 14 जून को ये रिटायर होने जा रहे हैं लेकिन इन्होंने गुरुजी के बहुत पुराने शिष्य, गुरुजी को बहुत नज़दीक से देखा हुआ है, उन्होंने भी अपनी तरफ से एक पूरा सहकार दिया, इसलिए मैं उनका भी देना चाहूँगा, धन्यवाद देना चाहूँगा। और मित्रों खास तौर से मैं आप लोगों को, क्योंकि आपके बगैर, श्रोता के बगैर कोई कार्यक्रम सफल नहीं होता है, तो सबसे बड़ी संख्या में आप यहाँ पधारे इसलिए मैं आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। और फिर से इस कार्यक्रम में मेरे परम आदरणीय गुरु प्रोफेसर सुधीर सक्सेना जी को मैं चरण वंदन करता हूँ, नमन करता हूँ, धन्यवाद। थैंक यू अष्टपुत्र जी, एंड नाउ वी कम टू द एंड ऑफ दिस इनॉग्रल फंक्शन। लेडीज एंड जेंटलमैन, देयर विल बी ब्रेक ऑफ 10 मिनट्स बिफोर वी गो ऑन टू द कल्चरल प्रोग्राम दिस इवनिंग, सो आई ब्रिंग दिस प्रोग्राम टू एन एंड। थैंक यू वेरी मच डिग्निटरीज फॉर ग्रेसिंग द ओकेजन वंस अगेन, थैंक यू।
हेलो सुज्ञ प्रेक्षक जन, आप सभी से विनती है कि कुछ ही समय के बाद हम शुरू करने जा रहे हैं आज की संध्या का सांस्कृतिक कार्यक्रम। इस उद्घाटन समारोह के बाद सांस्कृतिक संध्या में बहुत सुंदर कार्यक्रम होने जा रहे हैं, तो हम सभी से गुजारिश करते हैं कि आप अपना स्थान बनाए रखें। कुछ ही समय के पश्चात मैं तबला डिपार्टमेंट के सारे स्टूडेंट्स और वॉलंटियर से निवेदन करता हूं कि जल्द से जल्द सांस्कृतिक संध्या का आगाज हो।
हेलो हेलो ते Thank you.
नमस्कार। पुनश्च एक बार आप सभी का स्वागत है आज के कार्यक्रम के दूसरे चरण में। द्वितीय चरण में है सांस्कृतिक संध्या। हमेशा आप देखते और सुनते आए हैं जुगलबंदी को, लेकिन आज हमारे सम्मुख तीन कलाकार है तो इसको क्या कहेंगे। अंग्रेजी में तो शब्द है ट्रायो, लेकिन हिंदी में क्या कह सकते हैं, तिगलबंदी ही कह सकते हैं। और ये कोलोक्वियल है, ऐसा कोई शब्द नहीं है, लेकिन ये कोलोक्वियल कह सकते हैं तिगलबंदी। ट्रायो वोकल रिसाइटल बाय आवर वेरी ओन फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ वोकल म्यूजिक श्री जनक जासकिया। मैं डॉक्टर केदार मुकादम से निवेदन करूंगा कि वो उनका पुष्प गुच्छ से स्वागत करें। श्री राकेश दवे, ये भी डिपार्टमेंट ऑफ वोकल म्यूजिक से, और श्री दुष्यंत रूपोलिया। ये तीनों की तीकड़ी हमारे डिपार्टमेंट ऑफ वोकल म्यूजिक से है और हमेशा कार्यक्रमों में धूम मचाते हैं, तो वैसे मैं उनका स्वागत करता हूं। उसके उपरांत तबला एकम्पनीमेंट मैं हमारे ही बहुत ही होनहार विद्यार्थी श्री मानस वोरा, जूनियर एमपीए में तबला की तालीम और ट्रेनिंग लेते हैं। वैसे मानस वोरा और हारमोनियम पर यश गोस्वामी, ये गुरु शिष्य परंपरा। गुरु आज स्वागत कर रहे हैं पुष्पों से और मानस और यश उनका स्वागत करते हैं, अभिवादन करते हैं। तो अब शुरू करते हैं आज की संध्या का प्रथम सांस्कृतिक कार्यक्रम, ट्रायो वोकल रिसाइटल बाय थ्री यंग वोकलिस्ट। Yeah, no.
Mahadeva, Mahadeva,
Yeah.
हेलो हाँ धन्यवाद जनक सर दुष्यंत सर और हमारे सभी का धन्यवाद करता हूँ मैं डिपार्टमेंट की ओर से। और अभी अगली प्रस्तुति सुफंतो मजुमदार जो हमारे FY के स्टूडेंट है तबला डिपार्टमेंट में और बांग्लादेश से आए हुए हैं और पंडित सुरेश तलवलकर जी के पास वो तबला सीखते भी हैं। ऐसे सुफंतो जी अभी अगली प्रस्तुति वो करेंगे। उनको लहरे पर साथ देंगे जयेश मकवाना जी जो वोकल डिपार्टमेंट से है। मैं उन दोनों का हार्दिक स्वागत करता हूं और
हेलो, दोनों कलाकारों का सम्मान के लिए मैं नंद किशोर जी को विनती करता हूँ कि वो दोनों कलाकारों का सम्मान करें पुष्पगुच्छ से। नंद किशोर दाते जी, सुपांथो मजुमदार और जयेश मकवाना। Thank you.
उपस्थित सारे गुरुजनों को मेरा प्रणाम। मैं तो सबसे पहले केलकर सर, गौरंग सर और बाकी सबको मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा, मुझे इधर बजाने का मौका दिया है। तो ताल तीन ताल, पहले विलंबित तीन ताल से शुरू करूँगा, कोशिश करूँगा, भूल चूक कुछ हो तो माफ़ करना। Thank you.
अनागत और अदित रेला बोलते हैं, तो सम से पहले शुरू होता है। Thank you.
जो भी गलती हुआ हो वो अपनी निज गुण से वो माफ़ कर देना, जो भी सही है वो गुरु जी का आशीर्वाद है, जो भी गलती की है उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। थैंक्स फॉर कमिंग। सुपंथो मौजूमदार दारुण की सुंदर तबला वादन बाबू मशाई खूब भालो। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, लेडीज एंड जेंटलमैन तो लगभग चले गए, बॉयज एंड गर्ल्स ही रह गए हैं यहाँ पर। आपको मैं बॉयज में ही गिन रहा हूँ भाई, है ना। ये हमारे देखिए 88 साल के यंगस्टर, देखिए वाह। क्या जोश है। वेल वी कम टू द वेरी एंड, एवरी गुड थिंग हैज टू एंड एंड वी कम टू द वेरी एंड ऑफ दिस प्रोग्राम in two phases, the inaugural function and the
performance by the Department of Vocal, the three teachers, and now the student of Tabla Department. Thank you very much for this wonderful, wonderful performance. We have a full house out here, 90 seats, all occupied. Thank you very much. Ladies and gentlemen, now it's time to say goodbye, adieu, and see you next time, as we say in French, au revoir. Okay? So, well, at the very end, I was told that the head department of Tabla, Professor Gaurang Bhausar, needs to be on the stage, please. That's a surprise for you. That's a surprise for you. And now, the students of Department of Tabla would like to express their love and gratitude towards the head of the department. So come upon the stage. Come upon the stage, Professor Bhausar. And there you are, all students of Tabla department. Kindly come upon the stage. This is going to be a wonderful, wonderful picture. Please take this picture. This picture is for posterity. And thank you very much, students. This is your love and gratitude towards the department and the department head, and also all the teachers of Tabla department. So, well, ladies and gentlemen, boys and girls, now we need to go back home and have our dinners, right? यहाँ भोजन की व्यवस्था नहीं है, ठीक है? हाँ, अपने अपने घर जा कर के खा लीजिए. अंत में फिर से मैं सुपंतो मजूमदार और जयेश मकवाना के प्रति आभार व्यक्त करूँगा. खूब सुंदर तबला बजेचो, सवाई के मंत्रमुग्ध कोरे दिएचो, एकदम फाटाफटी अपूर्व सुनते लागलो. थैंक यू, गुड नाइट. And Shubh Ratri.